ये देखो यहाँ पर हम गाड़ी का ये गुटका लगा रहे हैं, ये रंग वाला गुटका, ये मिस्त्री फिट कर रहे हैं। देखो जूमिंग करके दिखा देता हूँ किस तरीके दिखा रहा था मिस्त्री, आप बता दो। ये देखो इसमें हम लगा देंगे इसको। चोट मारी जा रही है हमारे गुटके पर। मिस्त्री साहब जल्दी ठोको इसे। अब ये देखिए, ये पीछे की साइड में इसमें यहाँ पर लॉक होता है, ये वाट से लगाई और ये हमारा लॉक हम इसमें पुराना वाली लगा रहे हैं क्योंकि नया वाला आया नहीं। वीडियो की क्वालिटी थोड़ी गंदी आई तो बता देना। क्लास मांग रहे हैं मिस्त्री साहब। ये देखो ऐसे इस तरीके से प्लास्टिक किया जाएगा। ये वीडियो यूट्यूब पे जाने वाली है आज, देखते हैं कितना व्यूज़ पार करेगी। इसका टारगेट रहेगा ओनली 1000 लाइक। ये हमारे कुछ औजार पड़े हुए हैं, चल डाल दिए इसको। ये आ चुकी है हमारी किक, ये है हमारी किक। इसे हाथ से यहाँ पर हम बोल्ट देख लेते हैं। मेरा ओ वो लगा दो सा बोल्ट दोनों को लड़ा कौन लगा रहा है। बोल्ट लगा रहे हैं यहाँ पर। अंदर ऊपर सर गुटके को अंदर को रे काट बस तो स्ट्राइट कर दे। टाइट करिए निकल जाओ मोर बरोबर हिसाब से पॉजिटिव गुस्सा है बॉल। तो देखिए हमारा ये गुटका पूरा टाइट हो चुका है किक का। अब हम इसमें किक लगा के देखेंगे। लगाओ किक। प्रॉपरली काम कर रहा है। ये देखिए बिल्कुल बढ़िया। तो ऐसी वीडियो के लिए जुड़े रहे हमारे YouTube चैनल के साथ। थैंक्स, बाय बाय।